तो दोस्तों, ये कुत्ता एक बड़ा सा टायर उठाकर सामने से आ रहे ट्रक के सामने फेंक देता है। टायर ट्रक से टकराता है और ड्राइवर तुरंत ट्रक रोक देता है। फिर वो कुत्ता ड्राइवर के पास जाता है और उसकी टी शर्ट खींचने लगता है, जिससे ड्राइवर नीचे उतर आता है। इसके बाद कुत्ता उसे एक ऐसी जगह ले जाता है जहाँ सब कुछ टूटा हुआ होता है। फिर कुत्ता भागकर अपने बच्चे के पास ले जाता है, जो एक पत्थर के नीचे दबा हुआ होता है। ये देखकर वो भला ड्राइवर बच्चे को बाहर निकाल लेता है। तो दोस्तों, माँ से ज्यादा प्यार कोई नहीं कर सकता।